देखिए ये कपड़ा इतना मैला है। अब हम इसे धो के देखेंगे। आइए अब देखेंगे। आइए अब देखिए कपड़े कैसे देखो ये मतलब साफ हो गया। देखिए जब अपन इसमें कपड़े डालते हैं तो कपड़े कैसे धुलते हैं। बाद गंदा पानी ये नीचे से निकालेंगे वॉल से, यहाँ से। ये पानी से अपन हर भी साफ कर सकते हैं। देखेंगे कि इसमें कपड़े कैसे सूखते हैं।